आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए मूंग की चटपटी चटखारेदार हरी मिर्चों में बनकर तैयार होने वाली दाल। पहले तो आप इसका लेवल चेक करें ना, कितना ज़बरदस्त है, कितना इसका ज़बरदस्त लेवल आया है। एक दफ़ा आपने ये दाल बना ली ना तो आप इसको सबसे ज़्यादा पसंद करेंगे और ये सबसे ज़्यादा इजी और आसान तरीके के साथ मैं आपको शेयर करूँगी आज। आप सब ने अपने अपने घरों में इस दाल को बहुत से तरीक़ों से बनाया होगा। एक बार इस तरीके से बनाएंगे तो आप इसी तरीके को बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो आप देख रहे हैं फराह शबीर्स किचन। तो इस दाल को बनाने के लिए आपको ये रेसिपी लास्ट तक ज़रूर देखनी है। तो इसको बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने सौंफ 1 टेबल स्पून, कोरिएंडर सीड्स जो है वो 1/2 टेबल स्पून, ज़ीरा 1/2 टेबल स्पून और अजवाइन मैंने जो ली है वो मैंने ली है 1/2 टेबल स्पून। और अब जो है ये गोल वाली लाल मिर्चें हैं जो मैं इसमें शामिल कर रही हूँ, तकरीबन 6 से 7 अदद। तो इन मसालों को पहले अच्छे तरीके से आपने रोस्ट कर लेना है और इसे जो रोस्ट करूँगी वो मैं लो फ्लेम पर करूँगी और इतना से रोस्ट करेंगे कि इसमें अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी। इसको इतना रोस्ट नहीं करना कि इसका मसाले का कलर जो है वो डार्क हो जाए। आपने बस इतना इसको रोस्ट करना है जितना इसका कलर जो है वो खूबसूरत सा आ जाएगा, खुशबू आने लग जाएगी तो फ्लेम आपने ऑफ़ कर देना है। और इस बात का ख्याल रखना है कि जब आपके ये मसाले रोस्ट हो जाएं तो आपने इसको अलग प्लेट में निकाल लेना है, क्योंकि अगर आप नहीं निकालेंगे, इसी पैन में रहने देंगे तो ये हीट से और ज़्यादा गर्म होगा और इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये जलेगा। तो इसीलिए आपने इसको अलग निकाल लेना है। ठंडा हो जाएगा तो फिर बाकी स्टेप बताती हूँ। अब ये राई दाना है, राई दाना को रोस्ट नहीं करेंगे, इसको इन्हीं मसालों के साथ दरदरा पीस लेंगे। थे उनको दरदरा पीस लेना है। और ये देखिए इसमें अब कलौंजी इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, और ये मैंने चाट मसाले का इस्तेमाल किया है। कलौंजी मैंने ली है 1/2 टेबल स्पून और चाट मसाला मैंने लिया 1 टेबल स्पून। ये दरदरा कर लिया था मैंने मसाला, और इसमें जो है ना राई दाना भी बाद में दरदरा पीस लिया। अब इसमें मैंने नमक शामिल किया है 1/2 टेबल स्पून और इसको आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इसका इस्तेमाल किस किस तरीके से करना है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इसके लिए आपको रेसिपी लास्ट तक देखनी पड़ेगी। तो इस मसाले का जो तरीका है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। और ये देखिए जी, मसाला जो है ना वो बनकर रेडी हो चुका है। और इसमें से 1.5 टेबल स्पून जो है 1.5 चम्मच मैंने निकाल लिया अलग, जो बाद में इस्तेमाल करूँ। तो ये जो मसाला है इसको मैं किस तरीके से इस्तेमाल कर रही हूँ तो देखिए। तो इस मसाले को मैं लीमू शामिल कर लूँगी, और ये मेरे पास बड़े साइज़ का लीमू है, इसके तकरीबन मैं लीमू के 2 बड़े चम्मच इसमें शामिल कर दूँगी ताकि जो मसाला है वो बाइंड हो जाए अच्छे तरीके से। और इस मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो आपने लीमू का रस शामिल करने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि ये मसाला जो है ना इस तरीके से कंबाइन हो जाए। और इसका इस्तेमाल मैं किस तरीके से कर रही हूँ ये भी देख लें। और इसको देखिए, आपने जब इस तरीके का रेडी हो जाएगा मसाला, उसके बाद हरी मिर्चें ले लेनी है। तकरीबन 4 से 5 अदद हरी मिर्चों का इस्तेमाल करूँगी ये भी। और 4 से 5 अदद हरी मिर्चें जब आप ले लेंगे तो इनमें सेंटर कट लगा देना है। और इनके जो सीड होंगे, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो बीज इसके रहने दीजिएगा, और अगर आपको स्पाइसी ज़्यादा पसंद नहीं है तो इसके बीज जो है हरी मिर्चों के वो निकाल लीजिएगा। तो सेंटर कट लगा रही हूँ, और क्योंकि बच्चों ने भी खाना है इस वजह से मैं हरी मिर्चों के बीज जो है वो निकाल रही हूँ, क्योंकि फिर ज़्यादा स्पाइसी बच्चे पसंद नहीं करते। मैंने निकाल दिए, अगर आप ना निकालना चाहें तो आप ना निकालिएगा। अब सेंटर कट लगाने के बाद, बीज निकालने के बाद मैंने इसमें मसाला जो है वो फिलअप कर देना है सारा। तो जैसा मैंने शुरू में बताया था कि इस दाल को हरी मिर्चों से तैयार करना है, तो आप जब इस दाल को इस तरीके से तैयार करेंगे ना तो आपको बाकी दालें इसके मुकाबले में फीकी लगने लगेंगी। आप इसी तरीके को ज़्यादा प्रेफर करने लगेंगे कि इसी तरीके से हम बनाएं और ट्राई करें। और चटपटी चटखारेदार रेसिपी है, ज़बरदस्त रेसिपी है, तो आपने ये मस्ट ट्राई भी करनी है और मुझे कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी करना है कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छा, अब मैं इस मसाले को जो है ना फिलअप करती जा रही हूँ हरी मिर्चों में। अगर आप ज़्यादा हरी मिर्चें शामिल करना चाहें तो भी कर सकते हैं। अच्छा, अब जो है इस सारी मिर्चों को मैंने फिलअप करने के बाद दाल बनाने का जो मेन प्रोसीजर है उसकी तरफ चलेंगे। तो ये देखिए, दाल में जो मिर्चें शामिल करनी है वो सारी रेडी हो चुकी हैं। अब ये मैंने मूंग की दाल ली हुई है 1 कप, और इसको मैंने अच्छे तरीके से वॉश कर लिया था और तकरीबन 1 घंटा पहले इसको मैंने भिगो कर रख दिया था, और ये अच्छे तरीके से फूल चुकी है।
तो हम इसको बनाने की तरफ चलते हैं। इसके लिए मैंने 3 से 4 बड़े चम्मच जो है ना वो घी के ले लिए हैं। आप चाहें तो ऑयल या बटर में भी बना सकते हैं इसको। तो इसको गर्म कर लूँगी और ये प्याज मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का, इसमें शामिल कर दूँगी। और इसका आपने कलर चेंज नहीं करना, आपने जैसे इसको सौते करना है। थोड़ा सा ये फ्राई हो जाए, इसका टेक्सचर सॉफ्ट हो जाए तो बाकी की तैयारी करेंगे फिर। अच्छा, अब इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया है। आपने भी अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर देना है और इसको फ्राई इतना करना है कि इसकी खुशबू आने लग जाएगी और इसका कलर चेंज हो जाएगा, कच्चेपन इसका ख़त्म हो जाएगा। उस टाइम तक इसको हमने फ्राई कर लेना है ताकि इसका जो मसाला है ना वो बेहतरीन और लाजवाब बनकर रेडी हो, खुशबू जायकेदार बहुत मज़ेदार बने ये दाल। अब इसको जो है ना मैंने मसाले जो शामिल करने हैं वो है टमाटर प्यूरी। मैं टमाटो की प्यूरी इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो 2 अदद टमाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, ये मसाले और टमाटर आप दाल की क्वांटिटी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर टमाटर प्यूरी के 2 चम्मच डाल दिए हैं और इसमें मसाले शामिल कर रही हूँ। नमक 1/2 टेबल स्पून, लाल मिर्चों का पाउडर 1 टेबल स्पून, हल्दी 2 to 3 पिंचेस हैं। अच्छा, यहाँ पर मेरे पास जो है ना दुबई में मिक्स मसाला मिलता है जो मैंने शामिल किया है। लाल मिर्चें आप जब इस्तेमाल करें तो उसका 1 बड़ा चम्मच डालिएगा। अच्छा, और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी भी शामिल किया है ताकि मसाला जले नहीं। मसाला भुन गया है तो दाल शामिल कर रही हूँ। 2 मिनट के लिए इन मसालों के साथ इस दाल को अच्छे तरीके से भून लूँगी और अब मैं पानी शामिल कर दूँगी। और इसमें मैंने 4 कप के करीब पानी शामिल कर दिया था। अगर आपकी दाल 4 कप पानी में ना गले तो आप और पानी शामिल करके दाल को गला लीजिएगा। अब इसे हाफ कवर करके बॉयल आने देंगे और इसको पकने देंगे। फ्लेम इसका हाई रखेंगे ताकि दाल को एक अच्छा सा बॉयल आ जाए। तो ये देखें दाल को एक अच्छा सा बॉयल आ गया है, तो इसके सारे मसाले ऊपर आ गए हैं। अब इसको मैं मिक्स कर रही हूँ। आप भी बॉयल आने के बाद मसालों को दोबारा अच्छे तरीके से मिक्सअप कर लीजिएगा ताकि सारे मसालों का टेस्ट जो है वो हमारी दाल में भरपूर आ जाए और लाजवाब दाल बनकर रेडी हो। तो ये मैंने पकने के लिए रख दी हुई थी, तो इसको अब चेक कर लेते हैं। और ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा जो है ना ये बनकर अभी रेडी हो रही है। अभी जो है ना इसकी पूरी तैयारी हमने करनी बाकी है। अभी ये दाल बनकर रेडी नहीं हुई। अभी देखिए ये दाल जो है ना वो माशाल्लाह अच्छे तरीके से टेंडर हो चुकी है और इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना वो थिक हो रही है। और अगर आपको गाढ़ी या इससे पतली रखनी हो तो इस हिसाब से आप पानी शामिल कर दीजिएगा। अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर दिया क्योंकि मुझे थिक ज़्यादा लग रही थी। मैंने थोड़ा सा पानी इसमें शामिल किया और इसको दोबारा से मिक्सअप कर रही हूँ। और अब जो स्टार्टिंग में हमने मसाला 1.5 चम्मच अलग निकाल के रखा था वो शामिल कर देंगे। और ये 3 से 4 अदद गोल वाली हरी मिर्चें हैं और ये ड्राई लेमन है जो मैंने इसमें शामिल कर दिया है। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्सअप कर लूँगी ताकि इनका जायका जो है ना वो हमारी दाल में रच बस जाए। और अगर अभी तक मेरे चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो को देखते हुए यहाँ तक अगर आप पहुँच गए हैं तो वीडियो को एक लाइक भी प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा। और ये अब मैंने जो मिर्चें भर कर रखी थी मसाले से वो भी शामिल कर दूंगी ताकि एक लाजवाब और उम्दा नेक्स्ट लेवल का फ्लेवर जो है ना वो हमारी दाल में आ सके। इन्हें अच्छे तरीके से मिक्सअप करने के बाद ये देखिए कंसिस्टेंसी इसकी आप चेक कर सकते हैं कितनी लाजवाब है। और इस स्टेज पर आप नमक मिर्च भी चेक कर लीजिएगा। अगर आपको किसी चीज़ की कमी लगे तो इस स्टेज पर शामिल करने के बाद इसको दम वाले फ्लेम पर मैंने तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए रख दिया है। तो इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तड़के के लिए मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है और मैं ऑलिव ऑयल में तड़का लगा रही हूँ। आप चाहें तो देसी घी में लगा सकते हैं, बटर में लगा सकते हैं। मैंने इसमें जैतून का तेल शामिल किया था तकरीबन 4 से 5 बड़े चम्मच और प्याज शामिल किया एक मीडियम साइज़ का। ब्राउन हो गया तो मिर्चें शामिल कर दी थी, वही मसाला भर के जो बच गया था। और ये लहसुन के जवे हैं 3 से 4 अदद। थोड़ा सा जैतून का तेल और मैंने शामिल किया है ताकि जो इसके ऊपर तरी आएगी ना दाल के ऊपर वो बहुत अच्छी लगती है इस दाल पर। 4 से 5 अदद गोल हरी मिर्चें शामिल करने के बाद ज़ीरा शामिल कर दिया 1 बड़ा चम्मच। और इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का जो पाउडर होता है वो मैंने शामिल की है। कश्मीरी लाल मिर्च तकरीबन हाफ से भी कम 1/3 टीस्पून है ताकि इसका कलर जो है ना वो बहुत ज़बरदस्त आए दाल के ऊपर, तरी बहुत अच्छी लगती है। और ये देखिए माशाल्लाह हमारी
हमारी दाल जो है ना वो बनकर रेडी हो चुकी है। इसके ऊपर तड़का लगा रही हूँ अब, और इसी तरीके से आपने तड़का जो है ना वो लगा देना है और इसको इस तरीके से शामिल कर देना है सारी दाल के ऊपर। लास्ट में हरा धनिया मैंने शामिल किया और इसको कवर करके तकरीबन 5 से 8 मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था, ताकि हर चीज़ का फ्लेवर जो है ना वो हमारी दाल में लाजवाब किस्म का आ जाए। और आप देख सकते हैं कितनी नेक्स्ट लेवल की दाल बनकर रेडी हुई है। इसकी ज़रा कंसिस्टेंसी चेक करें आप, बहुत बेहतरीन, लाजवाब और जायके से भरपूर दाल बनकर रेडी हुई है। इसे आप चावल, चपाती, रोटी, पराठा जिसके साथ मर्ज़ी जो है ना वो इंजॉय कर सकते हैं। तो है ना नेक्स्ट लेवल की दाल, इसको बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में एक नेक्स्ट शेयरिंग के साथ। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।